Hello, welcome back to the channel. Please subscribe and press bell icon. तो दोस्तों मेरा ये पॉलीकैब का मैंने फ़ैन ख़रीदा था और ये 3 मंथ में ही बहुत ज़्यादा ज़ोरों ज़ोरों से आवाज़ करता था। जब भी हम स्टार्ट करते थे तो एक झटका देता था और फिर स्टार्ट होता था और बहुत ज़्यादा आवाज़ करता था। हमने कस्टमर केयर में कंप्लेंट करवाई, फिर उनका जो टेक्नीशियन था वो आया था और उन्होंने इस तरह से ये फ़ैन रिपेयर किया था। उन्होंने कहा कि फ़ैन की बेरिंग ख़राब हुई है, तो वो भैया बेरिंग ही चेंज कर रहे थे। तो मैंने सोचा इसका मैं वीडियो बनाऊँ और आपके साथ शेयर कर दूँ। तो ये देखिए, अभी उन्होंने वो पुरानी वाली बेरिंग जो है वो निकाल ली है दोनों साइड्स की, और अब ये जो बेरिंग है वो चेंज करेंगे। तो उन्होंने नई वाली बेरिंग यहाँ पे डाली है और उन्होंने ठोक ठोक के इस तरह से उसे इसके अंदर फिक्स कर दिया था। ये दूसरे साइड भी उसी तरह से उन्होंने बेरिंग को अच्छे से ठोक ठोक के उसके अंदर फिक्स कर दिया। फिर जो बाकी का वो उसका मशीन था वो लगा दिया है और अभी इसे फिर से फिक्स कर लेंगे वो इस तरह से। और ये उसका जो कवर है वो लगा देंगे ऊपर से, और स्क्रू ड्राइवर से उन्होंने इसे फिक्स कर दिया था। तो मेरा तो वारंटी पीरियड में था, इसलिए कोई मुझे चार्जेस नहीं लगाए और बेरिंग के वगैरह चार्जेस नहीं लगते हैं उन्होंने बोला था। अगर कोई और इश्यू होता तो हमें पे करना पड़ता। अब ये जो भी उन्होंने पार्ट्स निकाले थे वो फिक्स कर रहे हैं, ये देखिए। और सारी जो वायर्स है वो अटैच कर रहे हैं। और इसके बाद ना फ़ैन अच्छे से चालू हो गया और आवाज़ बिल्कुल नहीं करता था, नहीं तो इतना आवाज़ आता था फ़ैन का। तो ये देखिए, भैया ने अभी ऊपर फ़ैन लगा दिया है और फिर फ़ैन बहुत अच्छे से काम करने लगा, हवा भी आने लगी अच्छी सी। नहीं तो पहले सिर्फ हवा आवाज़ आती थी, हवा आती ही नहीं थी, बहुत ज़ोरों ज़ोरों से आवाज़ आती थी उसमें से। तो ये देखिए, फ़ैन स्टार्ट हो चुका है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।